हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है कमरान और आप देख रहे हैं द रेल न्यूज। दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे इस चैनल पे। दोस्तों, मैं रेल से जुड़ी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए रोजाना अपलोड करता हूं, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इससे आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहेगी और आप मेरे वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट करके वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो ये है कि रेलवेज अपनी लेजेंड ट्रेन जैसे कोरोमंडल एक्सप्रेस, कालका मेल, ग्रैंड ट्रंक एक्सप्रेस, इन सब ट्रेनों की इलेक्ट्रिफिकेशन क्यों नहीं कर रही है। दोस्तों, इसके पीछे कुछ रीजन है। इस रीजन को आज पूरा वीडियो में कवर करूंगा, तो प्लीज बिना स्किप किए हुए वीडियो को पूरा देखना। आपको समझ आ जाएगा कि इन ट्रेनों की इलेक्ट्रिफिकेशन क्यों नहीं हो रही है। दोस्तों, मैं इन रीजन को 4 पॉइंट में डिस्क्राइब करूंगा वन बाय वन, तो आपको बेहतर होगी इसको समझने में। तो चलिए वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला जो रीज़न है वो ये है कि आईसीएफ रैक्स की एक उम्र होती है, मतलब आईसीएफ रैक्स 25 साल सर्विस दे सकती है, तो रेलवे उनकी 25 साल होने का इंतजार कर रही है। फॉर एग्जांपल पे आप यहाँ पे एक फोटो देख रहे हो, ये कोरोमंडल एक्सप्रेस का फोटो है और यहाँ पर आपको एक नंबर नज़र आ रहा होगा 098। इस नंबर के ऊपर अगर आपको कोई स्पेशली वीडियो चाहिए कि ट्रेन के नंबर्स का मतलब क्या होता है, तो आप बताइएगा, मैं उस पर स्पेशली एक वीडियो बना दूंगा। दोस्तों, ये जो 098 लिखा है, इसका मतलब ये होता है कि ये ट्रेन की ये दर्शाती है कि किस ईयर में इसकी प्रोडक्शन हुई है। अगर यहाँ पर 08 होता तो 2008 में, यहाँ 09 है तो इसका मतलब इस ट्रेन की प्रोडक्शन, इस आईसीएफ कोच की प्रोडक्शन 2009 में हुई है। इस हिसाब से अगर देखा जाए तो कोरोमंडल एक्सप्रेस की अभी 25 साल पूरी नहीं हुई है, तो इस हिसाब से रेलवे अभी इस ट्रेन की एलिजिबिलिफिकेशन नहीं कर रही है। दोस्तों, दूसरा इसका कारण ये है कि इस ट्रेन को एलिजिबिलिफिकेशन इसलिए नहीं किया जा रहा है क्योंकि जो ट्रेन की रैक्स है वो एक रैक्स नहीं होती, 3 रैक्स है। तो अगर हम टोटल इनकी खर्च निकालें तो 24 कोचेस है कोरोमंडल एक्सप्रेस की। अगर 24 × 3 हम कर दे तो टोटल रैक्स हो जाती है 72 की, और एक एलएचबी कोच का प्राइस होता है 2 से 3 करोड़। अगर हम 72 को 2 से मल्टीप्लाई करें तो इसकी जो खर्च आ रही है वो है 144 करोड़। और आप दोस्तों जानते हो कि रेलवे के पास उतना फंड नहीं है। तो दोस्तों, तीसरा रीजन ये है कि रेलवे के पास उतनी फंड नहीं है कि वो 3 रैक्स के ऊपर इतनी खर्च कर सके, इसलिए एलिजिबिलिफिकेशन उन्हीं ट्रेन का हो रहा है ज्यादातर जो वीकली एक्सप्रेस है। तो दोस्तों, आप जानते हो कि रेलवेज फ्रेट ट्रेन से ज्यादा कमाती है और पैसेंजर ट्रेन से कम, इसलिए रेलवेज अभी बहुत सी चीजों का, मतलब प्लेटफॉर्म टिकट्स हो या कुछ भी हो, उनकी फेयर बढ़ा रही है। इसके पीछे रीज़न ये है कि रेलवे हमें और भी सुविधा प्रदान करे और जितनी भी ट्रेन हम के एलिजिबिलिफिकेशन करे और हमारी सेफ्टी का ध्यान रखे। तो ये था तीसरा रीज़न। दोस्तों, चौथा रीज़न अगर हम ले तो अगर कालका मेल का अगर हम ले तो कालका मेल के बारे में आप जानते होंगे कि कालका मेल एक पहली उत्कर्षित रैक ट्रेन है इंडिया की। तो अगर हम इसको देखें तो कालका मेल की जो रैक्स थी, आईसीएफ रैक्स, उनकी उम्र जो 25 साल थी, फिर इनको जो कन्वर्ट किया गया उत्कर्षित में, तो फिर इनकी लाइफ और बढ़ गई, इसलिए कालका मेल का भी एलिजिबिलिफिकेशन नहीं हुआ। और चौथा कारण ये है दोस्तों कि कालका मेल का एलिजिबिलिफिकेशन इसलिए नहीं किया गया क्योंकि कालका मेल, अगर आप इस ट्रेन को देखोगे तो आप देखोगे कि इसकी आधी कोचेज जो है वो हावड़ा चंडीगढ़ हावड़ा है और आधी कोच हावड़ा कालका हावड़ा मेल है। तो अगर इस हिसाब से देखा जाए तो ये चंडीगढ़ में जाके इनकी आधी कोच डी अटैच हो जाती है, जो एलिजिबल कोच में करना नामुमकिन सा है। मतलब दोस्तों, नामुमकिन इसलिए है क्योंकि आप जानते हो कि एलएचबी कोच जो है वो जनरेटर कार से जुड़ी होती है, जिसको हम एंड ऑन जनरेशन कहते हैं। वो तार से अंदर से जुड़ी होती है, प्लस उसकी सेल्फ जनरेशन टेक्निक एलएचबी में नहीं होती, वो पावर अपनी जनरेटर कार से ही लेती है। तो अगर हम इसको चंडीगढ़ में डी अटैच कर दें तो पावर कार से कनेक्शन भी काटनी पड़ेगी, इसलिए एलएचबी कोच को डी अटैच करना अभी फ़िलहाल नामुमकिन है। रेलवे इसके बारे में सोच रही है, अगर इसका कोई उपाय आ जाए तो कालका मेल को भी एलिजिबिलिफिकेशन हो जाएगी। तो इस वजह से अभी कालका मेल को एलिजिबिफाइड नहीं किया गया है। ये है चौथा रीजन। ये था 4 पॉइंट दोस्तों जो मैंने आपको समझा दिया कि क्यों नहीं रेलवेज अभी एलिजिबिलिफिकेशन इन पुरानी ट्रेनों का कर रही है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको समझ में आ गई होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट करके वीडियो को शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह से रेल से जुड़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए रोजाना अपलोड करता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे फिर से किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नए वीडियो में। तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल। टेक केयर एंड जय हिंद।